ये चिड़िया आकर एक तार के ऊपर बैठता है तो उसे देखकर और एक चिड़िया भी आकर उसके पास बैठ जाता है, जिसे देखकर पहले वाला चिड़िया उससे झगड़ा करने लगता है। ऐसे देखते देखते उस तार के ऊपर कई सारे चिड़िया आकर बैठ जाते हैं जो एक दूसरे से झगड़ा करने लगते हैं। तभी उन्हें अपने सामने वाले खंबे के ऊपर एक बगुला दिखता है जो उनको देखकर हाय करता है, लेकिन वह सभी चिड़िया उसका मजाक उड़ाने लगते हैं। वह बगुला उनसे बातें करने की कोशिश करता है तो वह सभी चिड़िया उससे दूर चले जाते हैं और उसकी बुराई करने लगते हैं। तभी वह बगुला उस खंभे से आकर उनकी बीच में बैठ जाता है। बगुला की वजह से वह तार नीचे लटक जाता है और सभी चिड़िया एक दूसरे से चिपकने लगते हैं, जिससे उन्हें काफी गुस्सा आता है और वह सभी उसे डांटने लगते हैं। बगुला उनको ऐसा करता हुआ देखकर वह भी गाना गाने लगता है। तभी एक चिड़िया गुस्से में उसे चोंच मार देता है, जिससे वह नीचे लटक जाता है, पर अभी भी वह तार को पकड़ा हुआ होता है, जिसे देखकर दो चिड़िया उसकी पैर में चोंच मारने लगते हैं, जिससे बगुला इस बार उस तार को छोड़ देता है, जिस वजह से वह तार अचानक ऊपर चला जाता है और उनका सारा पंख निकल जाता है, जिससे वह सभी चिड़िया नंगा हो जाते हैं। जीने देखकर बगुला हंसने लगता है।